हेलो दोस्तों, गुड मॉर्निंग, सुप्रभात। तो मैं कृष्णा सिंह आप सभी का स्वागत करता हूं फिर से एक छोटे ब्लॉग में। तो मैं अभी पुलना ब्लेज में हूं श्री हेमकुंड साहिब और फूलों की घाटी का अपडेट देने के लिए। भाई अभी श्री हेमकुंड साहिब और फूलों की घाटी का वेदर एकदम बढ़िया है, मस्त है। आज धूप लगी है। आज है 19 जुलाई 2025 और मौसम की बात करूँ तो मौसम एकदम प्यारा और सुंदर सा हो रखा है। सामने की तरफ देखिए एकदम खूबसूरत सा नज़ारा हो रखा है और धूप लगने वाली है। ऊपर देखिए पहाड़ियों पे धूप लगने वाली है। तो अगर आप भी श्री हेमकुंड साहिब और फूलों की घाटी के लिए आ रहे हो तो ज़रूर आइए, प्लीज़ वेलकम टू उत्तराखंड।